बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं वसीम सत्ती। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम कंपैरिजन करेंगे इंडियन राफेल और चीन के तैयार करदा जंगी तैयारे J20 का। लद्दाख के मकाम पर चीन और भारत के दरमियान जब से कशीदगी का आगाज़ हुआ है, हमने देखा कि दोनों ममालिक की जानिब से वहाँ पर अपनी जो फ़ौज की तादाद है, जो अपने ट्रूप्स हैं, उनकी तादाद को बढ़ाया गया है। उसके साथ साथ जंगी साजो सामान, अपने हेलीकॉप्टर्स और अपने जो उनके जंगी तैयारे हैं, उनको भी वहाँ पर डिप्लॉय करना शुरू कर दिया है। हमने देखा कि जिस तरह से चीन के हाथों भारत को पै दर पे वहाँ पर शिकस्तों का सामना करना पड़ा है। उसके बाद जब फ्रांस से राफेल तैयारों की पहली खेप जब भारत पहुँची, तो उसके बाद भारत ने वावेला करना शुरू कर दिया कि शायद उनके पास अब जंग जीतने का सबसे बड़ा हथियार जो है उनके पास आ गया है। और उन्होंने सबसे पहले जो राफेल तैयारे थे उनको वहाँ पर डिप्लॉय किया। और अब जो है भारत इस उम्मीद पर वहाँ पर चाइना के साथ मुकाबला करने के लिए तैयार है, मुकाबला करने के लिए खड़ा है कि उनके पास राफेल तैयारे हैं। लेकिन दूसरी जानिब चीन जो है, उसकी जो आर्मी है वो पूरी दुनिया में एक प्रोफेशनल आर्मी के तौर पर जानी जाती है। उसके साथ साथ उन जंगी साजो सामान जो है वो भी चीन के पास पूरी दुनिया में अगर इसका कंपैरिजन किया जाए तो सबसे जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी चीन के पास है वो भी उनके पास मौजूद है। हेलीकॉप्टर्स उनके पास मौजूद हैं, उनकी ट्रेंड जो फोर्सेस के लोग वहाँ पर मौजूद हैं। और उसके साथ साथ जब राफेल तैयारों की धमकी लगाई गई भारत की जानिब से, तो फिर चीन ने इसके मुकाबले में J20 तैयारों को उनने वहाँ पर डिप्लॉय कर दिया है। और J20 तैयारे जो हैं उनको इस मकसद के लिए वहाँ पर डिप्लॉय किया गया है। इस मकसद के लिए उनको करीबी जो रनवे है उसके ऊपर जाके ला के रखा गया है कि अगर भारत की जानिब से किसी किस्म की भी अगर एयर स्ट्राइक की कोशिश की जाती है या वहाँ से धमकी लगाई जाती है, अपने राफेल तैयारों को हवा में उड़ाकर बॉर्डर के ऊपर लाने की कोशिश की जाती है, तो उसका मुकाबला करने के लिए ताकि J20 तैयारों को भी इस्तेमाल किया जा सके। अभी हम आगे जाकर आपको बताते हैं भारतीय राफेल और J20 का आपस में कंपैरिजन आपको बताएंगे। मुख्तलिफ हवालों से आपको बताएंगे कि किस तरह दोनों जहाज़ों का आप कंपैरिजन कर सकते हैं और इस बुनियाद पर आप ये नतीजा अखज़ कर सकते हैं, ये रिज़ल्ट अखज़ कर सकते हैं कि इन दोनों जो फाइटर जेट्स हैं राफेल और J20, इनमें से बेहतर कौन सा है। क्योंकि दोनों ममालिक की जानिब से ये बातें की जा रही हैं कि उनके पास जदीद टेक्नोलॉजी के हामिल ये जंगी तैयारे मौजूद हैं। लेकिन अभी हम आपको बताएंगे फैक्ट्स की बुनियाद पर कि इन दोनों में से कौन सा तैयारा जो है वो बेहतरीन तैयारा है। इससे पहले हमने F-16 JF17 थंडर, उसके साथ साथ हमने राफेल और ग्रिपन का हमने तो नाम बड़ा ज़ोर शोर से सुना था। लेकिन अब हम J20 का आपको बताएंगे जो कि 5th जनरेशन का हामिल ये जहाज़ है। चाइना ने इसको खुद तैयार किया है, उनका खुद साख्ता ये तैयारा है। और उनके जो इंजीनियर्स, उनके साइंसदान जो थे, उन्होंने इसको बनाया था इसको। और उसके बाद हमने देखा कि जिस तरह से जो J20 तैयारे हैं, ये जो अमेरिका के पास जो लेटेस्ट जो टेक्नोलॉजी है, उनके जो फाइटर जेट्स हैं, उनके हमबल्ला इन जहाज़ों को भी करा दिया जा रहा है। अगर हम राफेल और J20 का कंपैरिजन करें तो सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं इसकी टाइप के ऊपर। जो J20 तैयारा जो है ये भी स्टेल्थ मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है, जबकि राफेल तैयारे जो हैं वो मल्टी रोल एयरक्राफ्ट हैं। इनके अंदर जो स्टेल्थ टेक्नोलॉजी उसको इस्तेमाल नहीं किया गया, बिल्कुल माइनर सा इसका इस्तेमाल किया गया है जो ना होने के बराबर है। तो लिहाजा इस स्टेल्थ के मामले में जो राफेल तैयारे हैं वो J20 से बहुत पीछे हैं। उसके बाद इसका जो ओरिजिन है J20 का, चाइना ने खुद इसको बनाया है, वो उनका खुद साख्ता ये तैयारा है। उनके इंजीनियर्स और साइंसदानों ने इसको बनाया है, जिससे पहले हमने आपको बताया भी है इसके बारे में। और जो राफेल तैयारे हैं इनको फ्रांस ने तमीर बनाया है। उसके बाद इसकी जो प्रोड्यूस्ड है J20 की 2017 में हुई और अब जाकर उसको मैदान में उतारा गया है। जबकि राफेल तैयारे जो हैं इनको 1986 में तैयार किया गया है। अगर आप दोनों का कंपैरिजन करें तो 1986 में जो तैयारा बनाया गया था, जिस तैयारे को डिज़ाइन किया गया था, उस डिज़ाइन में और J20 यानी 2017 के डिज़ाइन में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। टेक्नोलॉजी का जो फ़र्क है वो बड़ा हैवी डिफरेंस है। तो लिहाजा इस बुनियाद पर भी जो J20 तैयारे हैं वो राफेल तैयारों से कई गुना बेहतर तैयारे हैं। जो J20 के ऊपर $110 मिलियन लागत आई है, जबकि राफेल तैयारों के ऊपर $74 मिलियन जो है वो लागत आई थी। उसके बाद अगर इसकी रेंज के बारे में बात करें तो राफेल तैयारों की जो रेंज है वो 3700 किलोमीटर है।
जबकि जो J20 तैयारे हैं इनकी जो रेंज है वो 5000 किलोमीटर से ज़्यादा इनकी रेंज बताई जा रही है। उसके साथ साथ अगर मैक्सिमम स्पीड अगर हम कंपैरिजन करें कि इनकी स्पीड कितनी है, भागने की रफ्तार इनकी कितनी है, तो हमारे पास जो J20 का जो डाटा मौजूद है उसके मुताबिक मैक 2.0 यानी 2120 किलोमीटर पर हार जो है इसकी रफ्तार है भागने की, जबकि जो राफेल की है वो 1.8 यानी 1912 किलोमीटर पर हार स्पीड से ये तैयारे भाग सकते हैं। तो यानी स्पीड का अगर कंपैरिजन करें तब भी वहाँ पर जो है राफेल तैयारों को हम बहुत पीछे देख रहे हैं। उसके बाद सर्विस सीलिंग जो है उसकी अगर बात करें तो इनका जो 15,235 मीटर जो है इसकी सर्विस सीलिंग है, और जबकि जो J20 तैयारे जो हैं इनकी जो सर्विस सीलिंग यानी ज़्यादा पायदार जो तैयारे हैं ये इनसे कई हज़ार गुना ज़्यादा पायदार हैं। उसके बाद जो उनका वेट एम्पटी यानी मिसाइल उठाने की जो ताकत है वो J20 के अंदर 19.4 टन है, जबकि राफेल के पास ये जो उसके पास फिगर है वो 10.3 टन है। तो यहाँ पर भी राफेल बहुत पीछे है। उसके बाद मैक्सिमम वेट जो उठाने की जो दोनों तैयारों में से जो एहलियत है वो J20 के पास 36 टन, जबकि आपके जो राफेल तैयारे हैं उनकी इंडिया के जो राफेल तैयारे हैं उनके पास 24.5 टन ये वज़न उठा सकते हैं। तो इसमें भी J20 जो है वो आगे होता हुआ नज़र आ रहा है। उसके बाद जो क्रू J20 के अंदर एक ही पायलट को इस्तेमाल किया जा सकता है, बैठाया जा सकता है, उस बैठ को उड़ाया जा सकता है, जबकि जो राफेल तैयारे हैं उसमें 1 से 2 लोग वहाँ पर बैठ सकते हैं। ये एक एज हासिल का है राफेल तैयारों में। उसके साथ साथ अगर हम इसकी अगर रेंज की बात करें तो आपको जैसे मैंने बताया कि राफेल तैयारे 5000 से ज़ायद उनकी रेंज है, जबकि राफेल की 3700 से ज़्यादा रेंज है, जबकि J20 की 5000 से ज़ायद जो उनकी रेंज है। उसके बाद जो उनकी मैक्सिमम स्पीड भी आपने देख ली, उसके बाद इनकी ओवरऑल स्पीड आपने देखी, वेटेज आपने देख लिया। लेकिन अगर थोड़ा सा अगर हम इसका अगर मुवाजना करें लेंथ का यानी इसकी डायमेंशंस का अगर मुवाजना करें अगर, तो जो J20 की जो लेंथ है वो 20.4 मीटर है, जबकि राफेल की जो लेंथ है वो 15.27 मीटर है। उसके बाद अगर डायमेंशन में अगर हम J20 तैयारों की विड्थ को अगर देखें वो 13.5 मीटर है, जबकि राफेल तैयारों की जो विड्थ है वो 10.80 है। उसके बाद अगर हम डायमेंशन में अगर J20 तैयारों की अगर हाइट देखें तो 4.45 मीटर है, जबकि जो राफेल तैयारे हैं उनकी हाइट जो है 5.34 है। तो अगर आप डायमेंशन में भी अगर आप दोनों अगर फाइटर जेट्स का अगर आपस में मुवाजना करें तो उसमें भी J20 का जो पल्ला है वो भारी है। और ये जो राफेल तैयारों का जो चर्चा और जो शोर किया जा रहा है ये ना होने के बराबर है। और कहते हैं ना कि जब किसी के पास कोई चीज़ नहीं होती तो उसका शोर ज़्यादा करता है वो चीज़ मिलने के बाद। तो यही काम जो है वो इंडियन कर रहे हैं राफेल तैयारों को लेकर। उसके साथ साथ हमने देखा कि अगर इन दोनों तैयारों का डिज़ाइन के ऊपर भी अगर बात करें तो ये दोनों जो तैयारे हैं इनमें से जो J20 तैयारा है उसका डिज़ाइन जो है वो राफेल के मुकाबले में ज़्यादा ख़तरनाक है और हवा में उड़ने के लिहाज से भी वो काफ़ी मुवस्सर है। तो इसी लिहाज से अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो एज हासिल है वो J20 तैयारों को है, क्योंकि ये जो अमेरिका के जो F-22 तैयारे जो हैं जिनमें स्टेल्थ टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया गया है उनके हम पल्ला ये तैयारे हैं, और ये किसी भी रडार को जो है वो शिकस्त देने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। स्टेल्थ टेक्नोलॉजी इनके अंदर यूज़ की गई है, और कोई भी रडार जब ये किसी मुल्क में जब वार करने के लिए जब घुसेंगे तो वहाँ पर इस रडार को धोखा देने की वो सलाहियत रखते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ये राफेल के अंदर मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से राफेल का जो पलड़ा वो भारी होता हुआ दिखाई दे रहा। तो लिहाजा जो J20 तैयारे हैं इनके बारे में एक चाइना का एक आर्टिकल में एक पढ़ रहा था, उसको इंग्लिश में कॉपी किया गया था कि ये जो J20 तैयारे हैं ये हवा से हवा में जो फाइट कर सकते हैं, ज़मीनी और एंटी शिप स्ट्राइक जैसी जो चीज़ें हैं उनसे इनको लैस किया गया है, जबकि उसके साथ साथ इनमें कई तरह के जो हथियार हैं वो भी इस्तेमाल किए गए हैं, और उसके साथ साथ BVR भी इसके अंदर इस्तेमाल किया गया है, और ये हवा से हवा में मार करने के लिए भी ये भी इनको इस्तेमाल किया जा सकता है।
तो ये तो एक कंपैरिजन था J20 और राफेल तैयारों का। लेकिन भारत जो इस वक्त वावेला कर रहा है उस वावेले का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ये वावेला और ये शोर जो है सिर्फ और सिर्फ दूसरे ममालिक के ऊपर दबाव बढ़ाने के लिए किया जाता है और दूसरे ममालिक को नीचा दिखाने के लिए और डराने धमकाने के लिए किया जाता है। लद्दाख के मकाम पर अगर भारत ने किसी किस्म की भी अगर एयर स्ट्राइक की कोशिश की तो उसको वही जवाब मिलेगा जो पाकिस्तान के JF17 थंडर और F-16 तैयारों ने उसको दिखाया था। और उसके बाद हमने देखा था कि पूरी दुनिया में भारत को रसवाई का सामना करना पड़ा था और उनको शिकस्त का सामना करना पड़ा था। तो लद्दाख के मकाम पर अब जो J20 तैयारे हैं इनको डिप्लॉय करने से जो चाइना की जो स्ट्रेंथ है उसमें इजाफा हो गया है।